क्रक्स कफ सिरप तुलसी युक्त एक बहुत ही असरकारक आयुर्वेदिक औषधि है। इस औषधि का निर्माण बैन लैब प्राइवेट लिमिटेड द्वारा किया जाता है। क्रक्स सिरप क्लिनिकली टेस्टेड उत्पाद है। क्रक्स सिरप को हर उम्र के स्त्री पुरुष और बच्चे इस्तेमाल कर सकते हैं। क्रक्स सिरप हर दवाई दुकान में आसानी से मिल जाती है। तुलसी क्रक्स सिरप अलग अलग आयुर्वेदिक औषधियों को मिलाकर बनाया गया है, जिसमें पुदीना 5 mg, नवसर डीवी 200 mg, नीलगिरी तेल 0.007 mg, तुलसी 10 mg, अदूसा 10 mg, यष्टि मधु 20 mg की उचित मात्रा प्रत्येक 10 ml की मात्रा में मिली हुई है। क्रक्स सिरप को सर्दी खांसी के लिए उपयोग किया जाता है। इसे इस्तेमाल करने से पहले बॉटल को अच्छी तरह हिलाकर उपयोग में लाना चाहिए, ताकि सभी औषधि अच्छी तरह मिक्स हो जाए। क्रक्स सिरप को कितनी मात्रा में लेना चाहिए? इसके लिए बड़ों को 10 ml की मात्रा दिन में 3 बार, खाने के कुछ देर बाद। बालक 6 से 12 वर्ष 5 ml की मात्रा दिन में 3 बार। बच्चे 2 से 5 वर्ष 5 ml की मात्रा दिन में 2 बार लेना चाहिए। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो तुलसी कफ सिरप एक आयुर्वेदिक औषधि है। इसका शरीर पर किसी प्रकार का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। यह जानकारी अच्छी लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिए। लाइक तो बनता ही है, साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाइए, जिससे नया लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। धन्यवाद।